अगर आपको कभी किसी पेड़ में से ऐसी आंख दिखाई दे तो उसे अंदर फंसा हुआ समझकर बाहर निकालने की गलती कभी मत करना। दरअसल जब एक मादा हॉर्नबिल अंडे देने के लिए घोंसले में जाती है तो नर हॉर्नबिल घोंसले के प्रवेश द्वार को मिट्टी और गोबर से पूरी तरह बंद कर देता है। वह केवल एक छोटी सी दरार छोड़ता है ताकि खाना अंदर दिया जा सके। यह प्रक्रिया तब तक चलती रहती है जब तक चूजे उड़ने लायक नहीं हो जाते। तब तक नर हॉर्नबिल अपनी पूरी जिम्मेदारी के साथ उन्हें खाना